حجت ابن الحسن صلوات الله علیه و آله فی هذه الساعات و فی كل ساعه من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإنا حتى تسكنه ورزقاته واتمته فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد اللهم إني أسألك عاصية بنت مزاحم حسن بيضاء الحسين عليه الصلاة والسلام إلهي ذكر أذان قبول ومنظور مالك سادات وزام نخر خرجات میں پانی اپنی بارگاہ قبول اور منظور فرما جو بیمار ہیں شفائے کلی عطا فرما جو بے اولاد ہیں اولاد نرینا عطا فرما جو بے گناہ قیدی ہیں قید رہی عطا فرما جو تنگ دست ہیں تنگ دستی دور فرما جو پریشان ہیں پریشانیاں دور فرما جنہ مومنین مومنات دی آنکھیں حج و زیارت واسطے سکھ دین سعادت نصیب فرما جڑے دوران سفر ہیں انہاں نوں اپنی حفظ و امان وچ رکھ پاک اللہ اس نازک دور وچ ہر شریف امیر غریب دی عزت محفوظ فرما جتنے حاضرین بیٹھے ہو آمین سارے کہ مالک اس نازک دور وچ ساڈے حقیقی وارث دے ظہور وچ تاجیل فرما دعاواں دی قبولیت دی خاطر صلوات و آواز بلند اللہم صلی علی ذکر پاک دی مقبولیت دی خاطر مل کے صلوات اپنے اپنے مرحومین اور خصوصا بالخصوص منور شاد درجات دی بلندی دی خاطر مل کے صلوات کوشش کرو بار میں اکھ دی آمد و سلامتی واسطے بھی با جماعت ہو کے بلند آواز نال صلوات مالک سلامت رکھے کوئی گنجائش ہے تھوڑا جہی اکٹھے ہو سکدے ہو کوئی آ سکدے ہو مہربانی ہو سکدی تو یار آج آج تھوڑا جہی اکٹھے ہو جاؤ ہن ایک رخ نہیں مہربانی یا رسول اللہ جی آئے اصول یہ ہے کہ یہ بھی اصول لگتی ہے بڑی تھکان وجہ میں بھی ڈھیر سارا سفر کر کے ہیں میں یارہ وجدہ جیلہ میں جو جلیاں صرف اس مجلے سستے حالے میں دو مدلسوں اور وانی پڑھنی ہیں چلو نصیب دی گلے چلو میں کوشش کر دن جو اپنے حصے دی نوکری آئی آنا ضروری آئی پڑھنا بھی شاید مقصد نہیں لیکن ہونا مقصد ہے الحمدللہ تعمیل ہو گئی موجودگی ہو گئی اصول یہ ہے کہ یہ بھی اصول لگتی ہے علی کے ذہن میں زینب رسول لگتی ہے اصول یہ ہے کہ یہ بھی اصول لگتی ہے اصول یہ ہے کہ یہ بھی اصول لگتی ہے علی کے ذہن میں زینب رسول لگتی ہے کہا بتول نے اپنی بیٹی سے میں بتول ہوں مجھے تو بتول لگتی ہے جی بسم اللہ میں پڑھ دینا میں پڑھ دینا اصول ایک صلوات مل کے بلند ایڈے تھکے بیٹھے ہو یار صلوات ہی سارے نئے بپڑ دے جی میں پڑھ دوں اصول یہ ہے کہ یہ بھی اصول لگتی ہے علی کے ذہن میں زینب رسول لگتی ہے کہا بتول نے اپنی بیٹی سے میں بتول ہوں مجھے تو بتول لگتی مالک سلامت رکھے آب آتے شکر جی آئے مالک سلامت رکھے میں اس ہونے جے محول اچھے جلدی جلدی میں ڈیر سارا سفر کرنے دو حاضری ہور وانجے دینیاں کوشش کریے جتے نوکری بھی ہو جائے لمبی فیرست ہے یہ صبح دی مجلس شروع ہے ذاکرین ماشاءاللہ پر ملک دے ذاکرین اکٹھے میں دیں گھر دا پتر ہو کے وطن دا پتر ہو کے دو جملے دل چاندہ جو اپنے دور دلو جو محمد عزت دی ایک سطر کسی دے دی شکل ہی تو آرے حوالے کرنا ہے دی جازہ
जद अहमद गया अर्श उते उत फोटो ले आ अल्लाह अरे मजाक दी बात है जद अहमद गया अर्श उते उत फोटो ले आ अल्लाह वो फोटो घर हुसैन दे आया अकबर बन के वल्ला सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जद अहमद गया अर्श उते उत फोटो ले आ अल्लाह वो फोटो घर हुसैन दे आया अकबर बन के वल्ला साल 18वें बुरके विचों मारिया नूर तजल्ला करबल विच हिक चमक पई ताई आहदन लो मुल्ला मेहरबानी मेहरबानी राणा यार एडा थक गया मैं एडा मस्सी होए ना पुछके टुड़िया ना आजा यार हला नहीं ये तेनु आंदी मन पता है तू पका ली शायद नहीं सलवात मिल के बुलंद आवाज थोड़ी जी बजनी करो एक दफा कोशिश करके सलवात सारे शामिल हो के बुलंद आवाज जी यार यार है जी इजाजत पढ़िया जान दो 17 सलावत मिलके बुलंद आवाज ऐ तस्वीर हुसैन रहा हुन नियाज़ हुसैन वास्ते तस्वीर हुसैन दे बछड़े दी तस्वीर हुसैन तुसी मुतमिन हो के सुनो ते मैं भी बड़ा हिम्मत के मुतमिन खड़ा तस्वीर हुसैन बछड़े दी रब आप बना के चुमेदारिया अगे निका जी है फिर वहां से मिलते हैं बिस्मिल्लाह करा मेहरबानी ढेर सारे मातमी मौजूद अल्लाह मातमी की जिंदगी दराज करे तस्वीर हुसैन दे नालनवीर अल्हम्दुलिल्लाह मेरा वतन ये सरजमीन ये धरती आजादारी के हवाले नाल कमाल अल्लाह लिखण वाले की जिंदगी दराज करे कड़ी 70 आ गई मेरे तो पहले बालोल साहब किबला अल्लाह साया सलामत रखे मालिक हमेशा अपने जमाने जगह क्या कलम क्या कलाम मालिक सलामत रखे लेकिन जो इस 70 दा सानी लिखिया गया ना कमाल 70 साहिब मारफत लोग बैठो मेरा वतन और कमाल वतन दी मारिफत इस मारिफत नु मलहूज खातिर रख दो माहौल नु मलहूज खातिर रख दो सच्ची गल जे बिल्कुल माहौल तेरे सामने हुजे खाते रख दो या सतर शुरू कर खड़ा तस्वीर हुसैन दे बछड़े दी रब आप बना के चुमदार अरशात मुसव्वर फन अपना नबियां नु विखा के चुमदार जिंदगी करे मेरी नौकरी जी याली याली सच्चा राजी चल हुन हौसले नाल बिस्मिल्लाह करा सलामत रहो जी आबाद ते शाद रहो यहरा शाबान 43 हिजरी अपने दौर दरूजा मोहम्मदी दुनिया ते आए मंजर केड़े अकीले आले मोहम्मद अली दी आलिया दी सोने बछड़े नु हथन ते चाया ये इन क्यों ना खा अपने दौर दा मोहम्मद अपने दौर दी बतूल दे हथन ते आए सत सुनिए जी इतने हल्के दे मात सुनिए
पाक मौला दे सोने बचने दे लब दे हल्की दे मुस्कान आई है इतने सदर तुहाड़े हवाले करा जड़ा चन बीबी दा हसदा अकबर भी मोहम्मद लगी दा जड़ा चन बीबी दा हसदा अकबर भी मोहम्मद लगदा अकबर भी मोहम्मद लगदा अकबर दा चेहरा सरवर दे लब नाल मिला के चुमदार सलामत रहो मालिक बसीरत कता फरमावे आतशाद रहो जेडे हाथ छे शल कहंदे मौताद न हमन इस नज़म दिया नलन भी 170 तो दूसरी 70 वजनी ਇਹ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕੀਤੇ ਮੰਜ਼ਰ ਕਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਅਕੀਲਾ ਯਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਸੋਹਣੇ ਬਚੜੇ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਬਿਰਾ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਇੱਥੇ ਹੀ 70 ਤੌਜ਼ੀ 70 ਆਪਣੀ ਖੁਦ ਕਰੇਗੀ ਕੋਈ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਐਜੂਕੇਟਡ ਵੀਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਯੰਗ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਜਿੰਨੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਮਾਤਮੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਭਾਗੋ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਤੇ ਵੱਖਰੇ ਨੌਕਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਬਾਗ ਮੌਲਾ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬੜਾ ਮਾਤਮੀ ਹੱਜਾ ਕੇ ਤਾਇਦ ਨਾ ਕਰੇ ਸਤਰ ਤੁਹਾਡੇ ਗੋਸ਼ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਚਾਇਆ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮ ਕੇ ਸ਼ਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਤਨੇ ਮਾਤਮ ਬੈਠੋ ਜਿਤਨੇ ਮਾਤਮ ਬੈਠਿਓ ਜਿਤਨੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਮਾਤਮ ਬੈਠਿਓ ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਚਾਇਆ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮ ਕੇ ਸ਼ਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮ ਕੇ ਸ਼ਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਸਾਗੀ ਨਾਨਾ नहीं यार पीछे रह गए मेरे इमाम पुत्र नु हत्थां ते चक पिया दे मेरा सागी नाना ए अकबर सीने नाल लाके चुमदार आ तस्वीर अब आते शादरो मालिक बसीरत कता फरमावे बिस्मिल्लाह वाला ज्यादा दे दे अपने वतन ते खड़ा मेरे सामने लोग बैठे जिन्हें मैंने हाथ पकड़ के मिंबर ते खड़ा किए मातमी ढेर सारे बैठे जितने मातमी ने लाइना जिंदगी दराज करे जो जिंदगी गुजरी है साईं दी नौकरी च गुजरी है कुछ सत्रां कुछ लफ्ज ऐसे होंदे जिन्ना लफ्जां दे वक्त होंदे और जो नालन भी जो मालकां दी अता होंदी वखरी वंड होंदी अल्लाह लिखण वाले दी जिंदगी दराज करे 11 शाबान 43 हिजरी मंजर खेड़ा पाक बतूल दा पाक पुत्र मुर्शिद हुसैन बादशाह खुदा दी कसम है तुहानूं पता है मेरे बाबे ने दी सारी जिंदगी तुहाडे सामने मैं इस हक च ना जो कोई बंदा उठ के मैनूं दाद और दुआ देवे लेकिन 70 ऐसी आ गई मैं फिर भी नहीं आखना दाद और दुआ फैसला तुहाडे ते रह गया ओए निके बैठ जा पुत्र मेहरबानी कर भाई तो हुण वा के आप उठे जांदे अच्छा मुकाओ नलनवीर पहले बंदे चल के आखिरी बंदे तक 11 शाबान 43 हिजरी मेरे इमाम खरामा खरामा टुरदे होए अकीला याले मोहम्मद अली दी आलिया दी दे हुजरे च बीबी आदि अकबर दा बीबी आदि हुसैन वीर आज खैर होवे तोडे चेहरे ते इतनी खुशी सदर सुनिए जितने मातमी बैठे हुसैन वीर इस खुशी दी वजह पूछ सकदा मंजर केड़े मेरे इमाम कई अले भेन दी चादर ते बोस दे ने कई अले भेन दे हाथ चुम दे कई अले भेन दा सर चुम दे मेरे इमाम भेन दा सर चुम के प्या दे आज नाना खाबिची आया ओ मंजर वेखण वाला
जाने जी सर जाने जितने हल्के दे मात में बैठे हो आज नाना का बिची आया हां ओ मंजर वेखण वाला ओ मंजर वेखण वाला बड़ी देर मोहम्मद आ मोहम्मद नूआ झोली विच पाके चुमे नारे तस्वी सलवात बाबा से बुलंद मेरा हुसैन मेरे चश्मोंतर में रहता है मेरा हुसैन मेरे चश्मोंतर में रहता है अजीब शाह है गरीबों के घर में रहता है अजीब शाह है गरीबों के घर में रहता है खुदा के दीन का दुनिया में जैन जिंदा है सेना के नोक पे बीवी का चैन जिंदा है मत पूछ वक्त की इन बेजुबान किताबों से सुनो अजान तो समझो हुसैन जिंदा है एक सलवात मिल के बुलंद आवाज ऐ आयतान दा घर हुसैन बने अली अजमतान दा दर हुसैन बने अली जी सलामत रहो जी आबाद शाद रहो मां हुसैन दी दर ते राजी होवे आयतान दा घर हुसैन बने अली अजमतान दा दर हुसैन बने अली आयतान दा घर हुसैन बने अली अजमतान दा दर हुसैन बने अली आयतान दा घर हुसैन बने अली दर हुसैन बने अली आयतान दा घर हुसैन बने सदर सुनिए अजमतान दा दर हुसैन इज्जत मालिक पाक बतूल दा पाक पुत्र दा घर हुसैन बने अली अजमतान दा दर
सर हुसैन बने अली वालिए को सर हुसैन बने अली बिस्मिल्लाह करा बतूल दा पाक पुत्र अगली सतर है किसे दुनियादार बंदे दी जुबानी नहीं उस बादशाह दी जुबानी जेड़ा मुझे देखा है ना जेदी वजह तो अल्लाह जहान बना जाए जिन खल करके लभ्या जाए मेरा नबी मैं ते न बनावा ए जहान उस बादशाह दी जुबानी इज्जत हुसैन दी सतर तोड़े हवाले करना चाहना वाल ये कौशल हुसैन बने अली वालिए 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 कौशल हुसैन बने अली मस्जिद नबवी दे विच सरवर के आ सजदिया अंदर हुसैन बने अली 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 मस्जिद नबवी दे विच सरवर के आ मस्जिद नबवी दे विच सरवर के आ सजदिया अंदर हुसैन बने अली सजदिया अंदर हुसैन बने अली सजदिया अंदर जिंदगी दर आलो जी आली आली जड़े हाथ उठे शल कहने मोहताज न होवन कबूलियत वक्त इतने हाथ उठे ने शल ए हाथ पाक मला करीम करबला दी जरी नल वल मस होवन कितना करीम है मेरा इमाम कितना लजपाल है मेरा इमाम शाबान सारा सुनी बैठो ते मनाई बैठो मैं शाबान देख बाबा जी अल्लाह दी खिलकत दे मरकज दा नाम है हुसैन इब्ने अली ते मैं शाबान दे मरकज दे एक जुमला आखना चाहिए कितना करीम है मेरा इमाम ए धरती ने बोले ते फिर ए सतर ते बोले कौन कितना करीम है मेरा डेफिनेशन नहीं करी सतर अपनी तौजी अपनी डेफिनेशन सतर खुद करेगी कितना करीम है कितना लजपाल है मेरा इमाम रब की कसम है इंतहा है करीमी दी डायरेक्ट लफ्ज तुम्हारे गोश गुजार कराऊं सजदे या अंदर हुसैन बने अली सजदे या अंदर हुसैन बने अली जितने कलमा गो मुसलमान बैठे हो शिया सुन्नी की बात ही नहीं अंदर हुसैन बने अली सजदे अंदर हुसैन बतूल न पाक पुत्र आखरी बने तक भाई जेड़े कलमा गो बैठे हो अंदर हुसैन बने अली सजदे अंदर हुसैन बने अली नारे हुसैन सच्चा अंदर हुसैन बने अली पूरे मुल्क के सदर ते नौकरी मेरी मुकम्मल हो गई नारे हुसैन थोड़े ना बेदार होना बने अली सजदिया अंदर हुसैन बने अली अंदर हुसैन बने अली अर्श दे मुजरिम नु कर देवे बरी अर्श दे मुजरिम नु कर देवे बरी ऐसा कारी गल हुसैन बने मेहरबानी जी जी मैं पढ़ देना सजदिया अंदर हुसैन बने अली सजदिया अंदर हुसैन बने अली
सजदिया अंदर हुसैन बने ले, सजदिया अंदर हुसैन बने ले, सजदिया अंदर हुसैन बने ले, अर्श दे मुजरम नु कर दे वे बरी, अर्श दे मुजरम नु कर दे वे बरी, हा ऐसा कारीगर हुसैन बने ले, ऐसा कारीगर हुसैन बने ले, ऐसा कारीगर हुसैन बने ले। रिमेंबर अपने घर च खड़ा, कोई प्रदेश च नहीं खड़ा। जैसी हालात आ गए, जैसी सत्र हुण मैं पढ़ना चाहना बाबा जी। नजम दा मकसद आखिरी शेर है, नजम दा मकसद थोड़े हवाले करना चाहना। अगर कोई और कोई जाकिर हो गया, मैं कहनी दिल आजारी नहीं जी कर रहा, कोई और जाकिर हो गया ना, तो सच्ची गल ये पक्का ही आखना जो पूरा पिंडाल उठ के ही मैनू दस दे ते मैं शेर नहीं ते बब्बर शेर पढ़ने। कई तो उन्हें दिन है जो मेरे शेर ते ना बोले ते मैं जाकरी छड़ दें, जेड़ा छड़ सकता है वो छड़ दे। बाबा जी वैसे कोई पख्ता ना सिकंदर होएगा बाबा जी जेड़ा जाकरी छड़ेगा। छोड़ भाई जाकरी ते वेच अमरूद है भाई जी, कोई मैं कह रहा हूं भक्तों का सिकंदर ही होएगा। खुदा की कसम इस तो ए ओ नौकरी है ए ओ चलो भाई उन्होंने फरियाद लैन दो मालिक तुहानू सलामत रखे। मैं गल कर रहा सी, गौर है मेरी गल ते, बड़ा भक्तां दा सिकंदर है ओ बंदा। सलाम है भाई उन्होंने जो बंदा साइया की कचहरी और साइया की नौकरी छोड़ दे, लेकिन मैं तो भाई ए जो जुमला नहीं आख सकता। कई आदि ने मेरे पर होना तो मैं उड़ के पढ़ा, अलग करे जो मंगते उन्होंने मिलने, लेकिन मैं ऐसा जुमला नहीं। आओ चलो क्या ऐसा नातन, मैं बात जड़ी करन लगा भाई जान, बात शिया नल नहीं सुनिया नल नहीं, मेरी बात मुसलमान नल। रात का वक्त, रात शुरू हो गई, दिन ढल गया है, दूर दूर तक स्पीकर दी आवाज जा रही है। क्या एहसान आतन मेरे इमाम दे, क्या मेहनत आई मेरे इमाम दी, क्या किरदार आई मेरे इमाम दा। हर बंदे नाल मैं गल करना चाहना, क्या किरदार आई, क्या मेहनत आई, क्या एहसान आतन पाक बतूल दे, एहसान आतनो किरदार नो मलहूज खातिर रख दो या इज्जत है इमाम हुसैन बादशाह दा लफ्ज़ तुहाडे गोश गुजार करा। ऐसा कारीगर हुसैन सुनो कितने मुसलमान बैठे हो, कारीगर हुसैन बने अली, ऐसा कारीगर हुसैन बने अली, क्या मेहनत आई, क्या किरदार आई, पाक बतूल ने पाक बतूल का कितने मुसलमान बैठे हो, कारीगर हुसैन बने अली, ऐसा कारीगर हुसैन बने अली, ऐसा कारीगर हुसैन बने अली, सचना सचना कारीगर हुसैन बने अली, ऐसा कारीगर हुसैन बने अली।
कारीगर हुसैन बने अले ऐसा कारीगर हुसैन बने अले जी ऐसा कारीगर हुसैन बने अले ऐसा कारीगर हुसैन बने अले ऐसा कारीगर हुसैन बने अले कारीगर हुसैन बने अले ऐसा कारीगर हुसैन बने अले ऐसा कारीगर हुसैन बने अले आज होवे तहरीर हर मस्जिद उते आज होवे तहरीर हर मस्जिद उते शुक्रिया रहबर हुसैन बने अले शुक्रिया रहबर हुसैन बने अले शुक्रिया रहबर हुसैन बने अले ज्यादा नहीं सिर्फ एक जुमला महरूमतुल मुसर्रत अकेले आले मोहम्मद अली दी मरियम मजाज दी लथे बुरक नोरो बनायो दुआ मगदा शले अखी हुन तू चल के ता कयामत रोमण रोमण उना नो जिन्हा नु ना दियां रुनियां ना बहना रुनियां मेरी मामा बहना मेरी सियानी मुर्शिदादियां बैठीं अल्लाह इन्हां दी इज्जत इन्हां दे पर्दे सलामत रखे मेरे सामने दियां दे पियो बैठे बहना दे बिरा बैठे मैं घर दा पुत्र होके एक गल पुछदा अल्लाह वास्ते मैनूं जवाब दियो दियां बंदे वेले ते लेवे बोलो नहीं दियां बंदे जनाज़ियां ते लेवे दियां बंदे उत्थे लेवे जिथों निभदी ना होवे अजान आ गई दे ढल गए मेंबर सरे मेंबर साईं दे गदागर साईं दे नौकर होण दे नाते ए झोली चाके तेरे हक च दुआ मंगदा तेरा भला होए यार तू जो दियां ते बहना नाल लेके उन्ना बीबियां नु मुकान दे मणाया जिंदे बूए ते 72 जनाजा आई ते रोवण कह ना दित्ता तेरी भरावां दी लाशा तू इने लगी बिस्मिल्लाह ਨਿਵੇਂ ਲੱਗਦੇ ਹੀ ਕੁਝ ਨਸ ਨਾਲਨਵੀਰ ਜ਼ਾਕਰੀ ਨੇ ਜੁਮਲਾ ਦਿਨ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਹੰਜ ਦਾ ਜ਼ਾਮਨਾ ਨਹੀਂ ਜੁਰਤ ਨਹੀਂ ਜ਼ਾਕਰ ਦੀ ਤੇਰੀ ਹੰਜ ਦਾ ਜ਼ਾਮਨ ਹੋਵੇ ਤੇਰੀ ਹੰਜ ਦੀ ਜ਼ਾਮਨ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੀ ਇਸੇ ਲਈ ਰੋਂਦੀ ਖੜੀ ਆਈ ਜਿਹਨੇ ਸਾਹਮਣੇ 72 ਲਾਸ਼ ਆਈ ਹਾਏ ਜਿਹਨੇ ਸਾਹਮਣੇ 72 ਲਾਸ਼ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਪੜਨਾ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵਕਤ ਝੋਲੀਆਂ 14 ਦੁਆਵਾਂ ਮੰਗੀ पहली दुआ बरसर मेंबर साईं दा नौकर होके थोड़े और अपने हक च में मंगदा अल्लाह हर खे नु वदई ना मिखे बड़ा अमीर है बंदा यार जेड़ा इसे ले साईं दी कचहरी च बे के आमीन नहीं आंदा दुआ मंगी जाए तो कोशिश की थी करो आमीन आ की करो जोली चा के दुआ पे मंगदा अल्लाह तुहानू मदई ना विखाए सलाह हो जा वन वेखो जिंदा अपना मदीना आई उससे मोहम्मद दी धी दी कब्र ते चादर कोई नहीं अल्लाह है कबूल करे अली दियां धीयां थोड़े ते राजी हो पहली दुआ अल्लाह थानो मदीना विखाए दूजी दुआ अल्लाह थानो करबला विखाए शल ओ जा वन वेखो जिथे पियो कुसदा रिया दी सत्तां कदमां ते देखदी रही बहन 70 कदम ते कुरान चा क्या दी रही हो गाले मार न मार इधे छोड़ा मणा लखोई नहीं नमार मेरा अकबर मारा गए नमार मेरा अब्बास मारा गए
पहले दुआ मंगी अल्लाह तुहानू मदीना विखाए, दूजी दुआ मंगी अल्लाह तुहानू करबला विखाए। हुण जिहड़े धीआं वाले बैठे हो, जिहड़ा बंदा धी भी रखदे बहन भी रखदे, ये जो जुमले बर्दाश्त नहीं कर सकता, तीजी दुआ पे मंगदा अल्लाह तुहानू शाम विखाए। जिथे एक लहजा नहीं खाड़ संगदा, अलग अलग करे भाई, जिथे एक लहजा नहीं खाड़ संगदा, ते कोई गैर आत्मा ने इंसान ते कोई गैर आत्मा ने इंसान शाम दा बाजार और तमकान दिया छत्तर ते सवार पत्थरा नाल छोलियां भरी हुई एक बहन इशारा करके आ जन जन नहीं आंदा वो पावी दी भेण लोग पत्थर पमरे ले अली दियां धीयां दे सरें जुरत जारी अल्लाह जाने प्यू ते पुत्तर दी केड़ी मजबूरी आई प्यू करवट बदलिया मजबूरन पुत्तर नू बदलनी पौंदी पत्थरां दी बारिश पयोंदी है अग दी बारिश पयोंदी है गरम पानी पे लोग सटेंदे इदो मुअज्जिन आखे अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर दी सजा हुई पत्थरां दी बारिश रुक गई अग दी बारिश रुक गई गरम पानी दी बारिश रुक गई बाजार च रश थोड़ो होया इयो मंदर छाया अली दी उबाले कदम चाओ के पुत्र सजाद को लाओ खड़ी है बीबी आई है सजाद अपने जमाने दे अली है सजाद मां पूछे ना ये लोग किन पवे ले सैयदा दे अम्मा मोजे नजा ना किए अम्मा नमाज दा वक्त लोग नमाज पढ़न पवे रुन्नी आई अली दी दी पुत्र दड़े क्या दियो वो ते कुछ में यके हो जात जमाने दी ते पया पुछ दी पुत्र सजा दे تشریف رکھو جناب قبلہ علامہ جعفر جتوئی صاحب ممبر تشریف فرمائے ہیں قبلہ علی رضا بادشاہ بھی تشریف لے ہیں فرصہ بھی ہو سی کیونکہ ایک بہت بڑے ماتمی آزادار دی اج برسی ہے ممبر تے بیٹھے ویکھ کے کہنے سارے لوگاں دے باندیاں اٹھیندیاں تک کہ اعلان سماعت فرما لو
15 मार्च इसे बारगाह दे विच फिर मजलिस अज़ा है जिस दे विच मुल्क दे नाम रज़ा करीम पढ़ सन। जिन्हां दे विच जनाब शौकत रज़ा शौकत साहब खुद ऐलान करके गए 12 बजे उपड़ सन, मलिक अली रज़ा खोखर साहब, बाबा गुलाम बादशाह साहब शादीवाल, पीर मुर्ज़ा शेख लोटियाले, मुरीद हाशिम काठावाले, सैयद फरख बादशाह साहब रावलपिंडी, मलिक शफकत रजा शफकत लाहौर, सैयद हसन रजा बुखारी, सैयद मदर इमरान बुखारी, राय अली इमरान, यासिर गफार कौसर साहब, जाकिर सिप्तैन भट्टी, ये सारे बंदे ड्यूटी दे सन 15 मार्च इस बारगाह दे विच। 17 रमजान उल मुबारक मजलिस अज़ा है बस्ती बाकर आबाद कसरे अब्बास जिस दे विच वाजिबुल कदर मोहतरम जनाब अलामा जाफर जतोई साहब खिताब फरमाए सन, बाबा मोहम्मद हुसैन शाह साहब आपको बंगला यासमीन।